तो हेलो फ्रेंड्स, आप लोग का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल टेक्निकल इंजीनियर में। तो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे और अच्छे रहना। तो फ्रेंड्स, आज हम रिपेयर करने वाले हैं होम थिएटर। तो फ्रेंड्स, इसमें कस्टमर बता गया है कि लाइन आ रहा है बट ना बूफर बज रहा है और ना ही आउटपुट करंट आ रहा है। सीधा मतलब डायरेक्ट बज जा रहा है बूफर हामिंग करके। फ्रेंड्स, तो यहाँ पे इसको चलिए सीरीज़ की मदद से चेक करते हैं और फिर चेक करेंगे क्या फॉल्ट है। तो फ्रेंड्स, जो भी है आपके सामने कोई फेक वीडियो नहीं है। और फ्रेंड्स, पूरा कम्प्लीटली वॉच करना, तभी आपको समझ में आने वाला है फ्रेंड्स। तो ये देखिए देखिए यहाँ पे हमको लगता है शॉर्ट कर रहा है सीरीज बोर्ड में, तभी यहाँ थोड़ा सा ग्लो कर रहा है बल्ब। नहीं तो फ्रेंड्स ओके रहता तो कोई और फॉल्ट था, बट आईसी या कैपेसिटर ऐसा कुछ लग रहा है शॉर्टिंग कर रहा है फ्रेंड्स। तो इसको खोलना पड़ेगा। तो यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड्स, अभी तक इसका ये जो गारंटी वारंटी जो भी यहाँ पे कार्ड साटा हुआ है फ्रेंड्स, तो ये देखिए ये भी नहीं अभी तक छूटा हुआ है। तो अभी इसी को हम ही काटेंगे फ्रेंड्स। तो फर्स्ट बार ये रिपेयर होने वाला है। तो फ्रेंड्स, कोशिश करेंगे हम अच्छा से करने के लिए रिपेयर। तो चलिए इसको काट के यहाँ से हटा के और फिर इसको खोलते हैं फ्रेंड्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सब नट खोल लिए हैं और इसका ये स्टिकर भी हटा लिए हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब इसको खोलते हैं और खोलने के बाद आप लोग को दिखाते हैं क्या फॉल्ट है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसका ये मदरबोर्ड बाहर आ चुका है और यहाँ पे ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सब तार तो कनेक्ट लग रहा है कि भी नहीं छूटा हुआ है। और यहाँ पे ट्रांसफार्मर भी ओके है फ्रेंड्स। यहाँ पे देखिए हम बोले थे ना कैपेसिटर ही शॉर्ट हुआ होगा और ऐसी ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे कैपेसिटर दोनों फटा हुआ है। और कैपेसिटर फटेगा तो जाहिर सी बात है एक ना एक ऐसी उड़ेगा ही। तो यहाँ पे एक ऐसी भी शॉर्ट किया हुआ है फ्रेंड्स। यहाँ पे चलिए दिखाते हैं, इस साइड का है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ का ये ऐसी भी शॉर्ट किया हुआ है। तो इसको भी चेंज करना पड़ेगा फ्रेंड्स। अच्छे से नहीं दिख रहा है, रुके जूम करके दिखाते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स ये देखिए, अच्छा से क्लियरली तो नहीं दिख पा रहा है, खोलने के बाद पता चलेगा। ये देखिए फ्रेंड्स, थोड़ा थोड़ा तो दिख रहा है। और ये यहाँ पे थोड़ा सा फट गया है फ्रेंड्स। ये देखिए आपस में ही दो टुकड़ा हो गया है बीच में ही, देखिए फ्रेंड्स। तो इसको हटाना पड़ेगा और हटाने के बाद फ्रेंड्स चेक करेंगे इसमें फॉल्ट क्या है। पूरा कम्प्लीटली वीडियो देखिएगा फ्रेंड्स, एक भी वीडियो का पार्ट मिस मत कीजिएगा, पूरा नॉलेजफुल है। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए यहाँ पे ये वाला ये जो मदरबोर्ड है ये काफ़ी अच्छा क्वालिटी का लग रहा है, बट यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड्स, यहाँ पे ये वाला तो फट चुका है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये वाला ऐसी यहाँ पे दिख रहा होगा थोड़ा सा, और जूम करके दिखाते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पे इसको चेंज करना पड़ेगा और चेंज करने के बाद फिर चेक करेंगे फ्रेंड्स कि कुछ और शॉर्टिंग तो नहीं है। ऐसे एक ही दो गो प्रॉब्लम फॉल्ट दिख रहा है हमको। तो फ्रेंड्स, इसको चलिए जल्दी से फटाफट के अंदाज में इसको खोलते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पे इसको ऐसे खोलेंगे नहीं फ्रेंड्स, इसको काट के ही हटा देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इसको काट के ही हटाएंगे हम। और ये दो कैपेसिटर है और यहाँ पे ये आईसी। तो हमारे पास ये दो कैपेसिटर है फ्रेंड्स। ये देखिए 25 वोल्ट 4700 यूएफ, और ये एक आईसी है। ये देखिए फ्रेंड्स, दिख रहा होगा आप लोग को थोड़ा सा, ये देखिए। तो और ये कैपेसिटर है 25 वोल्ट 4700 यूएफ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर कोई भी होम थिएटर का ऐसी फूका होगा या शॉर्टिंग आ रहा होगा तो फ्रेंड्स कैसे चेक करते हैं उसके लिए नेक्स्ट वीडियो हम बना देंगे। और यहाँ पे फ़िलहाल हम यहाँ पे ये हटा लिए हैं दो कैपेसिटर इसका जो फट गया था। ये देखिए फ्रेंड्स, तो यहाँ पे ये तो शॉर्ट कर गया है, ये देखिए। तो यहाँ पे इसको हटा लेना है फ्रेंड हमें, और नया यहाँ पे लगाएंगे फ्रेंड्स ये दोनों। तो ये देखिए फ्रेंड्स, 25 वोल्ट का ही दोनों हैं।
और अगर होम थिएटर में बैटरी कनेक्शन का चाहिए वीडियो तो वो भी बना देंगे फ्रेंड्स। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम ये दोनों को सेट कर लिए हैं। और अब ये देखिए फ्रेंड्स, ये रहा, ये पहला वाला है, तो छोड़ो, इसको साइड में रखते हैं। और यहाँ पे फ्रेंड्स देख सकते हैं, ये ऐसे हम लगा चुके हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, यही वाला लगाए हैं। तो चलिए इसको खोल लेते हैं फ्रेंड्स। ये शॉर्टिंग था, इसको खोलने के बाद हमें नया लगाना है यहाँ पे फ्रेंड्स। ये देखिए, चलिए यहाँ पे ये खोलने के बाद हमें यहाँ पे नया लगाना पड़ेगा। और अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लग रहा होगा फ्रेंड्स तो प्लीज़ वीडियो कर दो लाइक और चैनल को कर दो सब्सक्राइब, और चैनल का बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर लेना फ्रेंड्स, ताकि हम जब भी वीडियो अपलोड करें तो आप लोग पास जल्दी से जल्दी नोटिफिकेशन जाए और आप लोग मेरा वीडियो कम्प्लीटली वॉच कर लें। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए, ये वाला पाउडर लगा हुआ है इसका फ्रेंड्स। तो चलिए हमने यहाँ पे अपना डालेंगे, इसमें लगाएंगे जो नया रहता है। थोड़ा जूम करके दिखाते फ्रेंड्स, थोड़ा कितना, ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये 2 टुकड़ा में निकल गया फ्रेंड्स। ये देखिए, ये दिख रहा होगा फ्रेंड्स थोड़ा थोड़ा। तो जो भी आपके पास सामने है वीडियो, और कोई फेक वीडियो नहीं है फ्रेंड्स। तो चलिए यहाँ पे ये रहा, हम जो लगाने वाले हैं सो ये है फ्रेंड्स, और इसको लगाएंगे। तो यहाँ लगाने के बाद फ्रेंड्स ये देखिए, आप लोग को दिख रहा होगा। तो फ्रेंड्स, होम थिएटर से कोई भी संबंधित प्रॉब्लम फॉल्ट जो भी आता हो प्लीज़ कमेंट करके बताना, हम उसके पर भी एक वीडियो बना देंगे फ्रेंड्स। ये देखिए यहाँ पे ये नए वाले लगा लेते हैं। चलिए अब इसको चेक करते हैं फ्रेंड्स। तो इसका यहाँ पे प्लग डाले हम, और यहाँ पे चेक के लिए ओके कर दिए फ्रेंड्स। ये देखिए थोड़ा थोड़ा आवाज़ आ रहा है। बजा था। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बहुत ही अच्छे से ये आवाज़ आ रहा है, वर्क कर रहा है हमारा ये पीसीबी बोर्ड। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसका 2 स्पीकर बाहर से भी लगता है, स्पीकर यहाँ पे होम थिएटर में। बट फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए कितना अच्छा आवाज़ आ रहा है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये लुक है होम थिएटर का। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताना। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।